आज का काम है टीवी। गाड़ी में चेक लाइट आ रहा है, चेक इंजन लाइट। MLA जी का गाड़ी है भैया, सही तरह से करना होगा। गाड़ी में लैपटॉप कनेक्ट किया, कोड दिखा रहा है ये, देखते हैं डिलीट करके जाता है कि नहीं। क्लियर कोड किया। टर्बो का प्रॉब्लम है शायद, प्री बूस्ट कंट्रोल एविएशन एवो मैक्सिमम लिमिट। देखते हैं, एक साउंड है टर्बो में, साउंड आ रहा है टर्बो में। तो साउंड क्यों आ रहा है भैया, किसके साउंड आ रहा है। चलिए देखते हैं क्या है।